थैंक्स करो। चार्ली थैंक्स करो ना। प्रॉमिस इसने किया था अंकल। प्लीज चार्ली थैंक्स करो ना चार्ली। आद्रिका, चार्ली अभी थक गई है ना, बाद में करिए। सच्ची अभी तो किया था अंकल। चार्ली प्लीज चार्ली थैंक्स करो ना चार्ली। ओके, चार्ली अगर थैंक्स नहीं करेगी तो इसे आइसक्रीम नहीं देंगे। जाओ, बात नहीं करनी। खाना पीना घूमना, इसके सिवा कुछ आता है? रुला दिया ना बच्ची को, अब हेलमेट मत दिखा मुझे।